Hello guys, welcome to a show. My name is Harjot and you're watching my channel Harjot Singh. So आज एक नया प्रोडक्ट आया हमारे पास जो है मैकेनिकल कीबोर्ड अंडर 900 रुपीज़ और ये है कीबोर्ड हमारा रेड गियर का। चलो रिव्यू करते हैं। कीबोर्ड जो है वो है रेड गियर का, जिसमें बहुत सारे अच्छे फंक्शंस हैं, जैसे कि लाइट्स है इसमें RGB लाइट्स नहीं, ओके। इसमें 3 लाइट्स है, एक रेड, ब्लू और पर्पल भी मतलब लाइट पर्पल मेरा पिंक टाइप हो गया ये। और इसमें कुछ नहीं, बस मैकेनिकल कीबोर्ड मैंने इसीलिए लिया है क्योंकि मेरे पास था ड्रैगन का, ड्रैगन करके एक कंपनी है, उसका था मेरे पास कीबोर्ड, गेमिंग कीबोर्ड था, पर वो साउंड नहीं आ रहा था। वो मैकेनिकल कीबोर्ड का जो साउंड आता है ना, वो साउंड चाहिए था, तो वो साउंड के लिए मैंने ये लिया है। ये वाला साउंड। और इसमें क्या है, सिंपल है। इसमें 3 कलर्स है, इसमें 19 कीज़ जो एंटी गोस्ट होते हैं, ठीक है। 1000 हर्ट्ज़ के अपना पॉली रेड्स होते हैं। इसमें म्यूजिक्स के अलग से अलग कीज़ दिए हुए हैं। हमारे पास विंडोज़ लॉक कीज़ है। इसके बाद हमारे पास डबल इंजेक्शंस है। इसके बाद हमारे पास इसमें कीबोर्ड कीज़ जो है, वो जो कीज़ जो है वो कोई MX रेड चेरी और ये सब नहीं। इसमें है रेड गियर फ्लोटिंग स्विचेस, इसको हम लोग अनलॉक भी कर सकते हैं। इसके ऊपर ये एक हमारा जो देख रहे हो, उसके ऊपर एक हमारा एक मेटल फ्रेम लगा है हमारे कीज़ के नीचे जो दिख रहा है, जिसके ऊपर रेड गियर लिखा हुआ है। उसके ऊपर एक मेटल प्लेट जैसी है, उसको मैंने निकालने की भी कोशिश की, पर जो कीज़ का जो था वो टूटने का मेरे को डर था, इसलिए मैंने निकाल नहीं पाया। खासकर जो मेरा स्पेस बार है वो निकालने की कोशिश नहीं कर रहा। ऑलमोस्ट इसमें टोटल जो आते हैं उसकी स्क्रूज जो आते हैं वो आते हैं हमारे कम से कम 10 से 12 स्क्रूज होते हैं इसके अंदर। वो निकालो और ऊपर की मेटल प्लेट निकल जाएगी और बहुत बढ़िया दिखेगा अगर मेटल प्लेट निकाल दो। पर वो एक सपोर्ट मिलता है हमको। इसमें क्या है कि सपोर्ट जो दिया हुआ है लोग ने नीचे, वो सपोर्ट इतना अच्छा है नहीं, पर जो सपोर्ट अगर ड्रैगन की तरह देखोगे उस तरह सपोर्ट नहीं है इसके अंदर, तो ये एक बेनिफिट्स नहीं मिल रहे हम लोग को इसके अंदर, ठीक है। बाकी ये कीबोर्ड का साउंड आप सुन सकते हो, इसमें बहुत बढ़िया है। ये विंडोज़ 10 और मैक्स के लिए, दोनों के लिए कंपेटेबल है। इसमें एक बहुत और दूसरी मेरे को जो ख़राब लगा, जो हमारा है नंबर्स की, कैप्शन की और विंडोज़ लॉक की का जो लाइट है, वो थोड़ा बहुत ही बकवास दिखता है, मतलब अट्रैक्शन खींचता है और उसका लुक इतना अच्छा नहीं है, तो उसके वजह से ये थोड़ा मार खा जाता है इस हमारे लुक के जैसे। बाकी इसकी जो केबल है वो केबल ब्लैक कलर की है, बहुत थिक केबल है, बहुत अच्छी केबल है, ड्यूरेबिलिटी वाली केबल है। इसमें ड्रैगन का माउस है जो उसके साथ लगा हुआ है। इसका कॉम्बो मैंने नहीं लिया है क्योंकि बहुत एक्सपेंसिव था, और उसके लिए मैंने सोचा कि ये हम लेंगे रेड गियर का, हम लोग लेंगे ये जो है रेड गियर का जो है मैकेनिकल कीबोर्ड, गेमिंग कीबोर्ड भी इसको बोलते हैं हम लोग। और इसमें टोटल इसका सब मॉडल नंबर सब लोग को मैं लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को कि ये जो प्रोडक्ट जो मैंने लिया है वो कहाँ से लिया है, अमेज़ोन से लिया है, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आपको। पर इसका मॉडल नंबर देखोगे तो MT01 टूर्नामेंट एडिशन, ओके, MT01 टूर्नामेंट एडिशन है ये। इसमें टेक्निकल स्पेसिफिकेशन देखे तो इसमें प्रोडक्ट का नेम है रेड गियर ब्लेज गेमिंग कीबोर्ड, नंबर्स ऑफ कीज़ 104 कीज़ है। इसके बाद इसका रेड गियर फ्लोटिंग स्विचेस इसके अंदर है, जो हमारा प्रेशर जो है वो आता है 45 ग्राम्स प्रेशर, 45 ग्राम्स ट्रिगर प्रेशर आता है इसके अंदर, ओके। तो ये हमारी कीज़ है, इसके अंदर ये वाला टाइप का स्पेसिफाई की लगा हुआ है। इसके में है जो साइड में है कीबोर्ड के, एक साइड के कीबोर्ड में मतलब साइड आ जाता है, वहाँ पर भी LEDs का एक स्ट्रिप दिए, मतलब एक स्ट्रिप जैसा नहीं दिया उधर LEDs, उधर एक
ट्रांसपेरेंट छोड़ दिया है, जो LEDs अंदर है उसका बाहर रिफ्लेक्शन आता है और वो रिफ्लेक्शन बहुत अच्छा आता है इसके में। रात का जो है व्यू वो बहुत भी अच्छा आता है। नाइट का मतलब दिन का जो हम लोग कीबोर्ड्स यूज़ करें तो मतलब नहीं है, इतनी अच्छी लाइट्स नहीं आती है इसके अंदर कंपेयर टू डिफरेंट कीबोर्ड्स जो अच्छे कीबोर्ड है, जैसे लॉजिटेक, रेजर हो गए, इन सब के कीबोर्ड से बेहतर नहीं है ये। पर ये है हमारा बजट कीबोर्ड जो है रेड गियर का अंडर 900 रुपीज़, और मेरे हिसाब से बहुत अच्छा है। बेसिकली जो सब लोग मैकेनिकल कीबोर्ड लेते हैं वो सिर्फ साउंड के लिए लेते हैं, और मैंने भी ये साउंड के लिए लिया है। हाँ, इसमें जो टाइपिंग करने जाओ तो टाइपिंग में थोड़ा सा डिफ़िकल्टी है, क्योंकि मैंने R-Dragon कीबोर्ड जो यूज़ किया है वो थोड़ा वाइडर है और कीज़ के बीच में थोड़ा अच्छी तरह गैप है। इसमें थोड़ा गैप नहीं तो थोड़ा सा 5 मिनट का टाइम लगेगा, 5-10 मिनट का टाइम लगेगा आपको। थोड़ा हाथ बिठाने के बाद में आपका हाथ बैठ जाएगा, जैसे मेरा अभी बैठ गया। मैं डेली यूज़ करता हूँ वही कीबोर्ड को, ओके। और बेसिकली यही सब लोग यूज़ करते हैं सिर्फ साउंड के लिए, और मैंने भी ये साउंड के लिए लिया, और साउंड इतना अच्छा आता है, बहुत अच्छा आता है। और ये कीबोर्ड मेरे को बहुत पसंद आया। सो 900 रुपीज़ में ये बजट कीबोर्ड है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और ये वीडियो में जो कीबोर्ड है वो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब टू माय चैनल हरजोत सिंह। आई होप यू लाइक दिस वीडियो, कीप स्माइलिंग एंड मीट यू इन अनदर वीडियो। टाटा, बाय बाय, सी यू, और अलविदा मेरे दोस्तों।